अब तो ये पक्का किसी मुसलमान की होगी नहीं ये भी किसी मुसलमान की नहीं है इसके मालिक जो हैं वो सुनील सूद है, और आपको बता दूं कि इसका बूचर खाना कहीं और नहीं उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में है जहां बाबा जी बुलडोजर की बात करते हैं और गौ को माता बताते हैं वहीं पर मुजफ्फरनगर में इनका बूचड़खाना है और आपको बता दूं पांचवी कंपनी का नाम आपको मैं बता देता हूं जिसका नाम है एमकेआर एक्सपोर्ट्स इसके मालिक जो हैं वो मदन एबर्ट हैं जिनका मुख्यालय दिल्ली के अंदर है ठीक है छठी भारत देश के सबसे बड़े बूचर खाने के मालिक एक हिंदू हैं सुन लीजिए और जिसका नाम क्या है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि बूचर खाने का नाम क्या है ये बता देता हूँ आपको ठीक है है इनके मालिक का जो जो इनका जो नाम कंपनी का वो नाम है अल कबीर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ये इनका नाम है अल कबीर अब अल कबीर से लोगों को लगेगा ये तो मुसलमान की है नहीं बिल्कुल नहीं इसके मालिक एक हिंदू हैं जिनका नाम है सतीश सबरवाल और आपको बता दूं बीते साल में इन्होंने 650 करोड़ रुपए का व्यवसाय किया है बीफ से आप सोच लीजिए कि 650 करोड़ इन्होंने से कमाए हैं इसलिए में, में मार दिया जाता है और एक व्यवसायी एक बड़े लेवल का उद्योगपति इसी बीफ से 650 करोड़ रुपए कमाता है अब सुनिए दूसरी कंपनी का नाम दूसरी कंपनी का नाम है अरेबियन एक्सपोर्ट अब सुन के सबको लगेगा अरेबियन यानी अरब अरेबियन मतलब अरब तो सुन के लोगों को लगेगा कि भैया ये तो किसी मुस्लिम की निश्चित कंपनी होगी नहीं इस कंपनी के मालिक हैं सुनील कपूर जी हाँ और आपको बता दो जिनका मुख्यालय महाराष्ट्र में है मुंबई में है जिस मुंबई में मस्जिद से निकल रही अजान से इनके कानों को तकलीफ होती है उसी मुंबई में अरेबियन एक्सपोर्ट का जो है वो मुख्यालय है ठीक है अब आपको बता देता हूँ तीसरी तीसरी कंपनी का नाम है अल नूर एक्सपोर्ट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी अब तो आप सोच रहे होंगे तो पक्का इसके नाम के आ गया। अब तो ये किसी नहीं ये भी किसी की नहीं है जहां बाबा जी बुलडोजर की बात करते हैं और गहू को माता बताते हैं वहीं पर मुजफ्फरनगर में इनका बूचड़खाना है और आपको बता दूं पांचवी कंपनी का नाम आपको मैं बता देता हूं जिसका नाम है एम के आर एक्सपोर्ट

यूपी के उन्नाव में और दफ्तर हापुड़ के शिवपुरी में है कहाँ पर शिवपुरी में जी हाँ हापुड़ के शिवपुरी में सुनते जाइए भाजपा जिस तरीके से सुन लीजिए भाजपा हिंदुत्व के नाम पर देश को जिस प्रकार से पागल बना रही है हम हिंदुओं का अधिकार है कि हम इस हकीकत को जानें और